ये लूसी को तरबूज दे रहा हूँ। गर्मी का सीजन है, इसे लूसी को तरबूज खाने को बहुत ही अच्छा होता है। चलिए फिर उसके पास लेके चलते हैं। तो गाइस फाइनली देखो लूसी के सामने मैं तरबूज लेके आ गया। देखो लूसी कितना एक्साइटेड है। चलिए इसका प्लेट में डाल देते हैं। तो गाइस ये रहा लूसी का प्लेट। तो सारा वाटरमेलन डाल देते हैं इसके अंदर और लूसी को अच्छे से सर्व कर देते हैं। अभी अच्छे से खाएगी, देखो कितना प्यार से खा रही है। तो आप लोग भी अपने पेट को फ्रूट देते हो ना खाने के लिए, तो आप लोग भी दिए करो, बहुत अच्छा होता है। और वैसे भी ये प्रेग्नेंट है, देख सकते हो आप लोग, इसके लिए बहुत ही अच्छा था, इसे मैंने दिया है खाने को। देखो वाटरमेलन।